valid marriage under Hindu law. Now, we have already seen who is Hindu, and in the earlier personal law classes, we have seen a little bit, or we have understood a little bit idea about when the marriage would become to be a valid one. In general, we all are having a little bit of knowledge that what are the conditions of valid marriage. But in this lecture, we'll be dealing at length what are the conditions of valid marriage under Section 5 of this particular Act, that is to say Hindu Marriage Act. The valid conditions has been provided which would constitute a marriage under Hindu law to be a valid marriage. Now, if we take into consideration the provision which has been provided under Section 5, students, then in that case we'll come to know that this section specifically lay down the valid conditions for Hindu marriage. जो वैलिड कंडीशन है हिंदू मैरिज के लिए वो ले डाउन की गई है सेक्शन 5 में, और जब ये कंडीशन फुलफिल की जाती है पार्टीज के द्वारा, देन ओनली दैट पर्टिकुलर मैरिज विल बी टर्म टू बी अ वैलिड मैरिज अंडर हिंदू लॉ. एंड इफ समबडी फेल्स टू कंप्लाई दिस पर्टिकुलर मैरिज, देन इन दैट केस दैट मैरिज विल बी डिक्लेयर्ड टू बी अ वॉइड वन. व्हेन वी से दैट द मैरिज वुड बी डिक्लेयर्ड टू बी अ वॉइड वन, इट मीन्स इट वुड बी अ वॉइड marriage. Now let us see what are the conditions for a valid marriage. Now these are the conditions. Firstly, a Hindu marriage may be solemnized between any two Hindus. That is to say, for application of valid marriage provision which has been provided under Hindu Marriage Act, what is important? There has to be a marriage which may be solemnized between two Hindus. Whenever the marriage is solemnized between the two Hindus, then in that case it would be termed to be a valid marriage. Next is, neither party has a spouse living at the time of marriage. दोनों में से किसी भी एक पार्टी का स्पाउस लिविंग नहीं होना चाहिए एट द टाइम ऑफ मैरिज. कहने का मतलब है, स्पाउस मतलब कौन हो गया? हस्बैंड के लिए वाइफ और वाइफ के लिए हस्बैंड. तो ये दोनों भी जो बेसिकली पर्सन शादी कर रहे हैं, ये पहले से ही शादीशुदा नहीं होने चाहिए जब वो आपस में शादी कर रहे हैं. नीदर पार्टी हैज अ स्पाउस लिविंग एट द टाइम ऑफ द मैरिज. नाउ एट द टाइम ऑफ मैरिज, नीदर पार्टी इज इनकेपेबल ऑफ गिविंग अ वैलिड कंसेंट फॉर मैरिज बिकॉज ऑफ द अनसाउंडनेस ऑफ माइनर. यहाँ पे क्या बोल रहा है, जब हम मैरिज कर रहे हैं, देन इन दैट केस दोनों में से कोई भी पार्टी जो है वो वैलिड कंसेंट देने में इनकेपेबल ना हो. दैट इज अपने आप में वेरी इंपॉर्टेंट. कहने का मतलब है, अनसाउंडनेस ऑफ द माइंड में ना हो. माइनर जो है, यदि वो अनसाउंडनेस ऑफ द माइंड में है, देन इन दैट केस हम कहेंगे कि वो वैलिड कंसेंट नहीं दे सकता है फॉर एंटरिंग इन टू अ मैरिज कॉन्ट्रैक्ट, एंड हेंस इट वुड बी टर्म टू बी अ वॉइड वन. अब वी हैव ऑल्सो सीन दैट अ माइनर has to attend a specific age for the purposes of attending a contract of marriage. But we have a number of personal, we have a number of subclasses among Hindus, and we have a tribes also among Hindus. When the tribe we say that they are also considered to be Hindu, a subclass of Hindu, then in that case we have already seen that among the tribes they have the special, and they have the special law wherein the age of majority may differ from tribe to tribe, or even may differ from a person belonging to different geographical areas. On the basis of that, we are not construing a particular age to be for the age of marriage. But yes, so far as a particular Hindu belonging to a particular class is concerned, whatever the age of majority has been specified over there, then in that case, that is to be taken into consideration for the purposes of obtaining a valid consent. Next is, a party possess the capacity to give a valid consent but suffering from such a mental disorder that cannot be treated as fit for marriage and procreation of the children. कहने का मतलब है, पार्टी जो है वो कंसेंट देने के लिए उसकी एज है, कैपेसिटी है उसकी कि वो वैलिड कंसेंट दे सकता है, बट यदि वो पर्सन जो है किसी मेंटल डिसऑर्डर से सफर कर रहा है, और ऐसा मेंटल डिसऑर्डर है कि मैरिज के लिए या प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रन के लिए उस पर्टिकुलर पर्सन को हम फिट नहीं कंसिडर कर सकते हैं, देन इन दैट केस भी हम बोलेंगे कि वो वैलिड मैरिज नहीं होगी अगर हमने उसे कंसेंट ऑब्टेन करके उसकी शादी करा दी तो.
तो इम्पोर्टेंट इज व्हाट कि जो भी पर्सन से हम कंसेंट ले रहे हैं, भले ही वो वैलिड कंसेंट देने की एज में हो, बट वो किसी मेंटल डिसऑर्डर से सफर नहीं करना चाहिए। मेंटल डिसऑर्डर भी ऐसा जो कि फिट फॉर मैरिज या प्रोक्रिएशन ऑफ चिल्ड्रन ना हो, ठीक है? तो अगर वो फिट फॉर मैरिज है, प्रोक्रिएट ऑफ चिल्ड्रन कर सकता है, देन इन दैट केस द पर्टिकुलर पर्सन विल बी कंसिडर्ड टू बी कॉम्पिटेंट फॉर एंटरिंग इन टू अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ मैरिज। देन इन दैट केस हैज बीन सब्जेक्ट टू रिकरेंट अटैक ऑफ इंसैनिटी और एपिलेप्सी। दोनों में से कोई भी पार्टी जो है उसको रिकरेंट अटैक नहीं आने चाहिए इंसैनिटी के या एपिलेप्सी के, देन इन दैट केस हम बोलेंगे कि वो वैलिड मैरिज के कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर सकता है। नाउ इफ यू टेक इनटू कंसिडरेशन द अदर कंडीशंस, देन इन दैट केस वी वुड सी द ब्राइडग्रूम मस्ट हैव कंप्लीटेड 21 इयर्स ऑफ एज एंड द ब्राइड 18 इयर्स ऑफ एज एट द टाइम ऑफ मैरिज। अगेन ये इम्पोर्टेंट बात बोली गई है कि ब्राइडग्रूम जो है उसने क्या करना है, उसका एज कंप्लीट कितना होना चाहिए, 21 इयर्स कंप्लीट होना चाहिए। वैसा ही जो ब्राइड है उसकी एज 18 इयर्स कंप्लीट होनी चाहिए। अब मैंने पहले वाले स्लाइड में बताया कि सब क्लास ऑफ हिंदूज में या ट्राइब्स में अलग प्रोविजन हो सकता है, तो आपको एक चीज ध्यान में रखनी है, जब हम बात करते हैं कि कोई स्पेशल लोकल लॉ है, देन इन स्पेशल लॉ है, देन इन दैट केस वो ट्राइब उसी स्पेशल लॉ से गवर्न होगा। बट यदि उस स्पेशल लॉ में किसी पर्टिकुलर चीज का कोई प्रोविजन नहीं है, सपोज मान लीजिए मैरिज से रिलेटेड कोई प्रोविजन या एज ऑफ मैरिज से रिलेटेड कोई प्रोविजन नहीं है, देन इन दैट वहाँ पे ये एक्ट अप्लाई होगा, और इस एक्ट के अनुसार ब्राइडग्रूम की जो एज है वो 21 ईयर्स और ब्राइड की एज जो है वो 18 ईयर्स होगी। नेक्स्ट इज पार्टीज आर नॉट टू बी विद इन द डिग्री ऑफ प्राइवेटेड रिलेशनशिप। पार्टी जो है वो प्राइवेटेड रिलेशनशिप के बीच में नहीं होनी चाहिए, आपस में उनके प्राइवेटेड रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए। प्राइवेटेड रिलेशनशिप मतलब कौन सी रिलेशनशिप होती है, जहाँ पे पर्सन जो है वो दूसरे पर्सन से शादी नहीं कर सकता। ऐसे रिलेशन में होता है जहाँ पे एक पर्सन दूसरे पर्सन से शादी नहीं कर सकता, जैसे मदर और सन, मदर और डॉटर एंड ब्रदर, वैसे इस तरीके से प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में नहीं होना चाहिए। प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में होते हैं, देन इन दैट केस वहां पे मैरिज नहीं हो सकती। बट इफ एनी कस्टम प्रिवेल्स व्हिच अलाउ देम टू मैरी इन स्पाइट द डिग्री ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप, देन दैट वुड बी वैलिड। ठीक है, बोलता है पार्टीज आर नॉट टू बी विद इन द डिग्रीज ऑफ प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप, लेकिन यदि कस्टम प्रिवेल होता है और वो कहता है कि इस तरीके की डिग्रीज प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में होने के बावजूद भी पर्सन शादी कर सकता है, देन इन दैट केस डेफिनेटली पर्सन शादी कर सकता है। नेक्स्ट इज जैसे सपोज फॉर एग्जाम्पल हम देखते हैं काफी बार रिलेशन में ही शादी हो जाती है, और वो रिलेशन में जो शादी हो जाती है काफी बार पता चलता है कि वो बुआ है या मौसी है या ताई जी है। इस तरीके से मैरिज जो है वो अलग अलग बेसिकली सब क्लासेस ऑफ हिंदूज में हमको देखने को मिलती है, ठीक है? बट वहाँ पे वजह क्या होती है कि वहाँ कस्टम ही ऐसा होता है कि वहाँ पे ऐसे मैरिज हो सकती है, दरिंग करके वहाँ पे मैरिज हो सकेगी। द पार्टीज शुड नॉट बी द सपिंडा ऑफ ईच अदर। पार्टी जो है वो एक दूसरे के सपिंडा नहीं होना चाहिए। अब सपिंडा मतलब क्या होता है, तो कल हमने कल की क्लास में पढ़ा था सपिंडा मतलब क्या होता है। फादर साइड से बेसिकली फिफ्थ जनरेशन तक और मदर साइड से 3 जनरेशन तक हम खुद को रखें ऐसा, और उसके बाद में अपवर्ड लाइन ट्रेस करें तो जो भी रिलेशनशिप कहलाई बनती है उसे हम सपिंडा रिलेशनशिप कहते हैं। ये पार्टीज जो है वो एक दूसरे से सपिंडा नहीं होनी चाहिए, कहने का मतलब है कि एक पिंड को बिलोंग करने वाले नहीं होने चाहिए। अगर लेकिन कस्टम प्रिवेल करता और बोलता है कि एक पिंड को बिलोंग करने वाले लोग आपस में शादी कर सकते हैं, देन इन दैट केस उसे हम वैलिड मैरिज कहेंगे, अदरवाइज वी वुड नॉट ट्रीट दैट पर्टिकुलर मैरिज टू बी अ वैलिड वन। नाउ स्टूडेंट्स, अभी हमने देख लिया कि वैलिड मैरिज मतलब क्या होता है, वॉइड मैरिज और वॉइडेबल मैरिज का कंसेप्ट हम आने वाले सेक्शंस में देखेंगे, बट फिलहाल तो जो वैलिड मैरिज है वो अपने आप में कंप्लीट होने के लिए और कुछ कंडीशंस होना जरूरी होती है। वो सारी चीजें क्या है वो अभी हम देखेंगे, सेक्शन 7 जो है वो बेसिकली उसके बारे में जिक्र करता है, लेकिन अभी तक फिलहाल जो बेसिक कंडीशंस वैलिड मैरिज के लिए थी वो सारी कंडीशंस कंप्लाई होनी चाहिए फॉर द पर्पजेज ऑफ कंप्लीशन ऑफ द मैरिज कॉन्ट्रैक्ट एज वेल एज फॉर द कंप्लीशन ऑफ वैलिड मैरिज अंडर इंडियन मैरिज एक्ट व्हिच हैज बीन स्पेसिफाइड अंडर सेक्शन 5। नाउ लेट अस सी स्टूडेंट व्हाट हैज बीन प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 7। अंडर सेक्शन 7 द सेरेमनीज ऑफ हिंदू मैरिज हैज बीन प्रोवाइडेड।
Now, what are the ceremonies of Hindu marriage? Is there any particular ceremony which need to be complied with? We have to see this now. Now, the Hindu marriage, under the Hindu Marriage Act, is solemnized according to the customary rites. Customary rites के हिसाब से हम करते customary rites में vary from class to class, tribe to tribe, and the ceremonies of either party और जो भी basically ceremonies दोनों भी party की तरफ से mentioned है वो सारी सेरेमनीज के अनुसार शादी की जाएगी. इट ऑल्सो इंक्लूड सप्तपदी, जिसमें सप्तपदी जो है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है. सप्तपदी मतलब सात फेरे. इफ सप्तपदी इज फुलफिल्ड और कम्प्लाइड देन अमाउंट टू सोलमनाइजेशन ऑफ द मैरिज है. हर एक मैरिज जो है उसमें सप्तपदी अगर कम्प्लीट कम्प्लाई की जाती है देन इन दैट केस वो मैरिज जो है हम कहेंगे कि वो अपने आप में कम्प्लीट है. इसके अलावा हर क्लास हर कम्युनिटी के अपने कुछ कस्टमरी राइट्स एंड सेरेमनीज होती हैं. उन कस्टमरी राइट्स और सेरेमनीज की फुलफिलमेंट होने पर भी मैरिज जो है वो अपने आप में कंप्लीट मानी जाती है. दिस हैज बीन प्रोवाइडेड इन द सेक्शन 7. नाउ स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड द कांसेप्ट एंड थैंक यू फॉर अटेंडिंग दिस सेशन. गुड बाय.